आपको खांसी कैसे होती है और इसका उपचार क्या है यह बताती हूँ। और हाँ, एक बात तो भूल ही गई कि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और मित्रों को शेयर करें। आज हम बात करेंगे ट्रीटमेंट ऑफ कॉज। खांसी का उपचार कैसे करें। खांसी कई प्रकार की होती है तथा कई कारणों से आती है। जब फेफड़ों में ऊर्जा घट जाती है तो बलगम फेफड़ों में एकत्र होने लगता है। इससे श्वास पथ अवरुद्ध होने लगता है तथा दमा हो जाता है। इट इज़ एन एक्यूट वायरस इन्फेक्शन अफेक्टिंग इन्फेंट्स अप टू 5 years ऑफ एज। इसमें बच्चों को छींकें आती है तथा तीव्र खांसी आती है। ये खांसी बढ़ती जाती है तथा गले एवं छाती में ऐंठन होकर खांसी के साथ कुत्ते के भौंकने के समान आवाज़ें आती है। इसका सटीक उपचार एक्यूप्रेशर के द्वारा किया जा सकता है। आज मैं आपको कलर थेरापी द्वारा खांसी का उपचार कैसे करें यह बताता हूँ। श्वास लेने में कष्ट है तो राइट हैंड में यहाँ पर ग्रीन कलर करें। अगर अस्थमा है तो लेफ्ट हैंड में यहाँ पर ब्राउन कलर करें। और यहाँ पर रेड कलर करें। अगर श्वास लेने में ज़्यादा तकलीफ है तो लेफ्ट हैंड में इंडेक्स फिंगर पर यहाँ पर ब्राउन कलर करें। सिर्फ खांसी आती है तो यहाँ पर ब्राउन कलर करें। और इसके साथ यहाँ पर ब्लैक कलर लगाएं। अगर कफ के साथ खांसी है तो लेफ्ट हैंड में यहाँ पर ब्राउन कलर करें। खांसी ज़्यादा पुरानी है तो लेफ्ट हैंड में यहाँ पर ब्राउन कलर करें। अगर कुत्ता खांसी आती है तो यहाँ पर रेड कलर लगा सकते हैं। मैंने कई पेशेंट पर इस कलर थेरापी का प्रयोग किया है और आशातीत लाभ मिला है। आप भी इसका प्रयोग कर सकते हैं और आशातीत लाभ पा सकते हैं। कलर थेरापी का उपयोग बढ़ाएं, स्वस्थ रहें। स्वस्थ भारत हमारा भारत।